क्या आप बार बार बीमार पड़ते हैं या सर्दी, खांसी, बुखार और वायरल इन्फेक्शन आपको बार बार परेशान कर रहे हैं? तो आज ही अपनाएं AWPL का वायरल डोग प्रवाही क्वाथ। ये अश्वगंधा, तुलसी, गिलोय और मुलेठी जैसी कई आयुर्वेदिक औषधियों के मिश्रण से बना है, जो आपकी इम्यूनिटी बढ़ाने और वायरल इन्फेक्शन से लड़ने में आपकी मदद करता है, ताकि आपका शरीर आने वाली सभी बीमारियों से लड़ सके और खुद को सुरक्षित रख सके।